أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن أعداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذنوا لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعة المحبين وفيهم محموم إلا وفرج الله حمه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته
فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وصعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وصعدوني وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد. तमाम लेडीज़ जो ऊपर हैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि नीचे आ जाएं। लेडीज़ का इंतज़ाम नीचे है, ऊपर प्रोजेक्टर काम नहीं कर रहा है, तो तमाम लेडीज़ से दरख्वास्त है कि वो नीचे आ जाएं। और जो मोमिनीन दूसरे हाल में उनसे दरख्वास्त करूंगा कि अंदर तशरीफ़ ले आएं प्लीज़। मजलिस शुरू हो रही है। सुनाही किसने ये जिंदा में लोरी सकीना सो रही है। खुदा राजोर से बोले न कोई सकीना सो रही है। कहाबानों ने उठो शाहजादी हुई क्या बात जो मादर से रूठी। उठो बाबा कसर आया है बीबी। उठो बाबा कसर आया है बीबी। मगर जिंदा की गैर दीवार बोली सकीना सो रही है। तुम्हारे गोशवारे मिल गए हैं दरे जिंदान सारे खुल गए हैं। रिहाई मिल गई जाती हूँ घर को। रिहाई मिल गई जाती हूँ घर को। मगर सजाद की आवाज आई सकीना सो रही है। नाब मारेगा कोई भी तमाचे ना होंगे फिर से ये रुखसार नीले। गला बांधा न जाएगा रसर में। गला बांधा न जाएगा रसन में। जो आया शेम्र तो उससे कहूंगी सकीना सो रही है। सुनाए किसने जिंदा में लोरी सकीना
सो रही है। बर मोहम्मद अली मोहम्मद सलावत। ये सोचता हूँ के अब्द का हाल क्या होगा, असीर हो के वो जब शाम में गया होगा। ये सोचता हूँ सुना है शाम में जाते खून रोने लगा, सुना है शाम में जाते ही खून रोने लगा। जाने शेर ने अब्द से क्या कहा होगा, ये सोचता हूँ गले के ताक ने आबिद को क्या झुकाना था, गले के ताक ने आबिद को क्या झुकाना था। ये सोचता हूँ वो जुल्म देख गए सजाद ने हुसैन के बाद, वो जुल्म देख गए सजाद ने हुसैन के बाद, मुझे के अब तक वो रो रहा होगा, मुझे यकीन है कि अब तक वो रो रहा होगा। ये सो محمد وآل محمد صلوات
take the floor to the page of Muhammad wa Muhammad. पयाम आज़मी का एक कलाम है, उसके दो बंद और फिर एक छोटा सा सलाम आपकी खिदमत पेश करूँगा। बड़ा खुशनूदी इमाम ज़माना मुनद्दा सलावात। दोस्तों बादाए उल्फत के तलबगार बनो, बज्म में फूल तो मैदान में तलवार बनो, बहर हक सीसा पिलाई हुई दीवार बनो, जिंदा रहना है तो फिर साहिबे किरदार बनो, जिंदा रहना है तो फिर साहिबे किरदार बनो, कामयाबी का सबब दरहमो दीनार नहीं, कामयाबी का सबब दरहमो दीनार नहीं, असलहा कौम का किरदार है तलवार नहीं, असलहा कौम का किरदार है तलवार नहीं, और आदमी साहिबे किरदार अगर हो जाए संगरेजों को उठा ले तो गोहर हो जाए, जुल्मत शब से जो कह दे तो सहर हो जाए, और गर हो दर बंद तो दीवार में दर हो जाए, गर हो दर बंद तो दीवार में दर हो जाए, काम किरदार से जब अहले वफा लेते हैं, काम किरदार से जब अहले वफा लेते हैं, उंगलियों पर दरे खैबर को उठा लेते हैं, उंगलियों से दरे खैबर को उठा लेते हैं। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक दफा और दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले एक दफा और दुरूद पढ़ दीजिए। कौन खातून ये खैमों से सदा देती है, कौन खातून ये खैमों से सदा देती है, कांप उठती है ज़मीन अर्श हिला देती है, कौन खातून ये खैमों से सदा देती
एक बीमार को कांधे पे उठाकर ज़ैनब, एक बीमार को कांधे पे उठाकर ज़ैनब, कभी अकबर कभी गाजी को सदा देती है, कांप उठती है ज़मीन अर्श हिला देती है, कौन खातून ये खैमों से सदा देती है। ऐ खुदा तेरी खुदाई का भरम रह जाए, ऐ खुदा तेरी खुदाई का भरम रह जाए, लेते रहे नाम पे ज़ैनब ये रिदा देती है, कांप उठती है ज़मीन अर्श हिला देती है, कौन खातून ये खैमों से सदा देती है। कितने प्यारे हैं तेरे ओन मोहम्मद ज़ैनब, कितने प्यारे हैं तेरे ओन मोहम्मद ज़ैनब, इनको तो मौत भी जीने की दुआ देती है, कांप उठती है ज़मीन अर्श हिला देती है, कौन खातून ये खैमों से सदा देती है, कभी तकदीर अता करती है गाजी को अलम, कभी तकदीर अता करती है गाजी को अलम, कभी ज़ैनब को अलमदार बना देती है, कांप उठती है ज़मीन अर्श हिला देती है, कौन खातून ये खैमों से सदा देती है। दुरूद भेजिए मोहम्मद।
محمد و آل محمد فاتحہ اللهم صل على محمد وعلى محمد وطن میں قافلہ کر بلا کی آمد ہے وطن میں قافلہ کر بلا کی آمد ہے اور سواری حرم مو صفا کی آمد ہے اور یتیم سرور گلگوں قبا کی آمد ہے اور غریب و بے کس و بے آشنا کی آمد ہے تمام شہر ہے شائق علی کے پیاروں کا نبی کے روزے پہ مجمع ہے دوست داروں کا نبی کے روزے پہ مجمع ہے دوست داروں کا اور سنا تھا جب سے کہ آتے ہیں سید اکرام اور خوشی سے فاطمہ زہرا کتھا عجب آلہ ارے کبھی تو جھکتی تھی سجدے میں وہ بادی دائے نام اور کبھی یہ کہتی تھی کیوں نہ نجان جی گئے ہاں ارے وطن میں آج شہ مشرقین آتے ہیں چلو چلو میرے بابا حسین آتے ہیں چلو چلو میرے بابا حسین آتے ہیں اور یہ نوحہ پڑتا تھا گھوڑے کہ آگے آگے بشیر اور مدینہ لٹ گیا جنگل میں مر گئے شب ارے گلے پہ دل برے زہرا کے چل گئی شمشی اور کیا شہید غریب الوطن کو بے تقسی ارے پڑا رہا جو زمین پر یہ اس کا جا ماں ہے کفن ملانا جسے اس کا یہ امامہ ہے کفن ملانا جسے اس کا یہ امامہ ہے اور سنی جو رانڈوں نے ماتم کے جوش میں یہ صدا ارے بچھاڑے کھانے لگی خواب پر درود و بقا اور ہوا یہ شور کہ ہائے ہائے شہید تیغ جفا اور تڑپ تڑپ کے پکاری یہ فاطمہ زہرا ارے دکھائی دیتا ہے سب گھر لٹا ہوا لوگوں ارے پدر میرا مرا تم سے یہ کیا ہوا لوگ ارے پدر مرا میرا تم سے یہ کیا ہوا لوگوں اور کہاں ہیں صاحب و بھیا میرے علی اکبر اور کہاں ہے چھوٹا سا مسافر میرا علی اکبر ارے کہاں ہے اونو محمد پھوپی کے لخت جگر ارے بتاؤ قاسم و ابا سے نامور ہے کدھر ارے قریب مرگ ہوں
गम से मैं खस्ता था लोगों कहाँ है बाली सकीना मेरी बहन लोगों कहाँ है बाली सकीना मेरी बहन लोगों और पुकारी कूट के छाती को बानुए नाशा और जिगर खराश है बीबी हुसैन की रूदा अरे मैं रांड हो गई जहरा का घर हुआ बर्बाद रहो न कुनबे में बाकी कोई बजुल सज्जा अजीब हादसा हम पर गुजर गया सुगरा पिसर भी मर गए वारे भी मर गया सुगरा पिसर भी मर गए वारे भी मर गया सुगरा अरे सनाने कैसे गई जान मेरे अकबर की अरे छुदी खदंग से थी नन्नी सी गर्दन असगर की चली गले पे शहदी के धार खंजर की अरे सफाई हो गई एक दो पहर में सब घर की मैं शहर शाम तलक नंगे सर गई बीबी सकीना कैद में घुट गो के मर गई सकीना कैद में घुट गो के मर गई बीबी वतन में काफिला कर बला की आमद है दुरूद मोहम्मद वाले मोहम्मद आवाज़ बुलंद सलावात अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ख़वातीन हज़रात क़िबला काबा हुज्जतुल इस्लाम मौलाना अली मुर्तज़ा ज़ैदी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं। कल भी क़िबला काबा इसी वक्त जो है इंशाअल्लाह अराउंड 9 o'clock 9 से पहले थोड़ा सा ये टाइम या 9 o'clock ज़ेबे मेंबर होंगे। कल इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ताबूत उठाया जाएगा। इतवार को जो मजलिस है वो मासूम इमाम बारगाह में मर्दों की मजलिस 2 बजे शुरू होगी इंशाअल्लाह। ख़वातीन की मजलिस जो है वो 12 बजे है और 2 बजे तक इंशाअल्लाह उनकी मजलिस ख़त्म हो जाएगी और 2 से हम जो है ना नमाज के साथ इंशाअल्लाह मजलिस शुरू कर देंगे। और कल से डॉक्टर रेहान आज़मी साहब भी तशरीफ़ ला रहे हैं क़िबला काबा से पहले थोड़ी सी मनक़बत या सलाम वो भी पढ़ेंगे और परसों भी पढ़ेंगे। और इतवार को जब शब हो जाएगी नवी की तो एक छोटा सा जश्न होगा यहाँ पर, जो लोग होंगे उन्हें हम रोक लेंगे या जो रुकना चाहें तो रेहान आज़मी साहब थोड़ा सा उसमें पढ़ देंगे, लेकिन जो जश्न ज़हरा असल वो मंडे को होगा और वो इसी वक्त होगा 7:30 बजे से नमाज होगी और फिर इंशाल्लाह वो होगा प्रोग्राम। सैटरडे को यानी कल मासूम इमाम बारगाह की मस्जिद मजलिस के इख्तिताम जब होगा और उसके बाद जनाब आज़म हुसैन साहब के घर में मजलिस होगी जिससे क़िबला काबा खिताब फरमाएँगे। और अगर एड्रेस चाहिए तो आज़म साहब यहाँ हैं या लेटर ऑन आप मुझसे भी ले सकते हैं। वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं सबसे कि तशरीफ़ लाएं उनकी मजलिस में। मैं ये मुख्तसर ऐलानात थे हमारी मैलिस के और उसके बाद जो अगला वीक है 26 का उसमें
جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امام جعفر صادق اور حضرت ام کلثوم، یہ جو جشن ہے اس سے خطاب فرمائیں گے ہمارے ریزیڈنٹ عالم قبلہ کعبہ مولانا شہریار رضا عبدی صاحب، اور شعراء کرام اپنا کلام سنائیں گے۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ جشن زہرہ میں بھی شرکت کیجئے، اور بعد میں سیچرڈے کو ہوگا 26 کو، اس میں بھی تشریف لائیے۔ میں التماس کرتا ہوں قبلہ کعبہ کو، حجت الاسلام مولانا علی مرتضیٰ رضوی صاحب سے، کہ تشریف لائیں۔ قبلہ کعبہ نے پچھلے سال بھی بصیرت افروز مجالس پڑھ کے ماشاءاللہ لوگوں کے دل و دماغ روشن کیے تھے، اور اس سال بھی ایسا ہی ہوگا۔ بآواز بلند صلوات سے استقبال فرمائیے گا۔ بار دیگر درود بھیجے گا محمد و آل محمد۔ پہلے کیا عرض کروں، اصل میں مجھے ممبر کی اونچائی کا صرف ایک فلسفہ سمجھ میں آتا ہے، وہ یہ کہ جو لوگ دور بیٹھے ہیں وہ دیکھ سکیں۔ تو میں جب بھی بیٹھنے لگتا ہوں لوگوں کو دیکھتے ہوئے یہ اندازہ لگا لیتا ہوں کہ اس سے اوپر جانا شاید فلسفہ میں صحیح نہیں ہوگا، حکمت کے خلاف ہوگا۔ تو اس میں کہ تھوڑی بہت ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑ جاتی ہے، آرگنائزرز کو بھی پتہ ہے تو ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہیں۔ بہت ان کا احسان، واقعی شکریہ۔ درود بھیجے گا محمد و آل محمد، صلی اللہ محمد و آل محمد و آل۔ فاتحہ۔ إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بار دیگر درود بھیجے گا محمد و آل محمد، صلی اللہ علی محمد۔ والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا۔ درود بھیجے گا محمد و آل محمد، صلی اللہ
محمد وآل محمد وآل محمد. پروردگار عالم کا انتہائی احسان ہے, انتہائی لطف و کرم ہے, اس نے ہمیں اہل بیت اطہار علیہ السلام کی محبت سے نوازا ہے, ان کے فرش عزا پر بیٹھنا نصیب فرمایا ہے. گویا اس غربت کے عالم میں بھی وطن کی پوری سہولت میں اثر فرما دی خدا نے متعارم. اس نعمت کا شکر بجا لانے کے لیے اور اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ مرتے دموں تک خدا ہمیں اہل بیت کے بہترین چاہنے والوں میں قرار فرمائے, نسلاً بعد نسلاً قیامت تک ہماری تمام نسلوں کو ان کے جانساروں میں قرار فرمائے, ان کے وارث کے ظہور کا دن دیکھنا نصیب فرمائے, ان کی نصرت کی راہ میں شہادت نصیب فرمائے. وقت تمام کے نظر لطف کے حصول کے لیے دعاؤں کی قبولیت کے لیے درود بھیجیں محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرد. پروردگار عالم نے قرآن کریم میں نبی اور اولاد اہل بیت نبی خدا نے اپنی روایات کے اندر دین کو زندگی کے راستے کے طور پر بیان فرمایا ہے. دین صرف فلسفہ نہیں ہے, دین صرف کتابوں میں درج ایک آئیڈیا نہیں ہے, بلکہ دین وہ ہے جو زندگی کے اندر کام آتا ہے, زندگی گزارنے کا طریقہ کار ہے. جیسے ہی ہم دین کی بات کرتے ہیں, اللہ کے رسول نے جو لوگوں کو سکھایا اس کی بات کرتے ہیں, تو فوراً ہمارے سامنے دین کا ایک دعویٰ آتا ہے. اگر وہ دین کا دعویٰ ہر دور میں پورا ہوتا رہے تو دین پھیلے گا, دین پھیلتا چلا جائے گا, دین پر عمل ہوتا چلا جائے گا. لیکن خدا نہ کرے اگر وہ دعویٰ پورا نہ ہو تو پھر دین کو دوسروں تک پہنچانا ہمارے اور آپ کے لیے مشکل ہوتا چلا جائے گا. تو ابھی جو میں آپ کے سامنے ایک اسٹینڈرڈ عرض کرنے کی کوشش کروں گا, اس میں آپ دونوں طرف سے فائدہ لے سکتے ہیں. قانون کا فائدہ یہی ہوتا ہے کہ قانون میں آپ سبب کے ذریعے سے مسبب کو, وجہ جو ہوتی ہے اس کے ذریعے سے اس کے اسباب کو جان سکتے ہیں, اور وائس ورسا دونوں طرف سے آپ عمل کر سکتے ہیں. مثلاً مثال عرض کر دوں تاکہ یہ بات مجمل نہ رہ جائے, وہ یہ کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی جہاں حرارت ہوتی ہے وہاں دھواں ہوتا ہے, تو جب بھی حرارت ہو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ دھواں بھی ہوگا, اور جہاں کہیں دھواں ہو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ حرارت بھی ہوگی. اگر یہ قانون صحیح ہوگا تو آپ دونوں طرف سے اپلائی کر پائیں گے, اور اگر قانون میں کوئی جھول ہوا تو شاید ایک طرف سے صحیح ہو جائے گا, دوسری طرف سے صحیح نہیں ہو پائے گا. تو میں دعویٰ دین کا عرض کرتا ہوں جو دونوں طرف سے عمل میں آتا ہے, اور اس کا استفادہ کیسے امپلیمنٹ ہوگا وہ بھی عرض کروں گا, اور اس کی بنیاد پر چند نکات عرض ہوں گے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. مولانا صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے, تمام علماء اہل بیت اطہار علیہ السلام کی صحت و سلامتی کے لیے درود بھیجے محمد و آل محمد. محمد وعجل پر. دین کا دعویٰ یہ ہے کہ دین زندگی کی مشکلات کو حل کرتا ہے, یہ اللہ کے رسول نے دعویٰ کیا ہے. قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, تم مطلق کامیابی حاصل کر لو گے. فلاح صرف کامیابی نہیں ہے, ایبسلوٹ سکسیس کو کہتے ہیں فلاح. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی علاقے میں کسی زمانے میں دین ہوگا تو مشکلات حل ہو جائیں گی. مشکلات حل نہیں ہو رہی ہوئیں, واضح نشانی ہوگی کہ یہاں دین نہیں ہے, یہاں دین نہیں. تو دونوں طرف سے آپ اس کو عمل میں لا سکتے ہیں. اگر دین ہوا مشکلات حل ہو جائیں گی, مشکلات حل نہیں ہو رہی ہیں اس کا مطلب ہے یہاں پہ دین نہیں ہے. اب دیکھیے مثال کے طور پر, اچھا یہ بھی ہے, یہ قانون اتنا جامع ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ یا 100 ہے یا 0 ہے, ایسا بھی نہیں ہے. پرسنٹیج پر بھی عمل کر رہا ہوتا ہے, پرسنٹیج پہ بھی عمل کر رہا ہوتا ہے. کیا مطلب؟ یعنی اگر دین 50% ہوا تو 50% مشکلات بھی حل کر لے گا, لیکن باقی 50% رہ جائیں گی. پھر ایسا نہیں ہوتا, بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں یا آپ ہیں یا آپ نہیں ہیں, یا آپ پی ایچ ڈی ہیں, صرف پی نہیں ہو سکتے آپ, یا ہوں گے تو پورے پی ایچ ڈی ہوں گے, نہیں ہوئے تو ماسٹرز ہوں گے, ایم فل ہوں گے, لیکن صرف پی نہیں ہو پائیں گے آپ. پی
पीएच नहीं हो पाएंगे, डिग्री होगी तो पूरी होगी, नहीं हुई तो नहीं होगी, खत्म हो गया मामला। बच्चे ने अगर मैट्रिक में उसने 9 पेपर्स देने और अगर वो एक में रह गया, चाहे 3 मार्क्स से रह गया, तो फिर मैट्रिक नहीं है, खत्म हो गया मामला। दीन ऐसा नहीं है। दीन ये कहता है कि तुम अमल करो, जितना भी अमल करोगे उसका भी फायदा होगा। अब इसकी मिसाल भी अर्ज कर दूं ताकि सिर्फ नजरियाती बात ना हो, वो ये कि अगर कुफार भी, जिनको हम कुफार कहते हैं, बेहतर मेरे ख्याल में लफ्ज नॉन मुस्लिम हो जाएगा, अगर गैर मुसलमान भी सफाई पे अमल कर ले तो सफाई का फायदा मिल जाएगा, चाहे मुसलमान नहीं है। सफाई का कानून है, मुसलमान के लिए भी है, काफिर के लिए भी है, गैर मुसलमान के लिए भी है। जो भी सफाई पे अमल करेगा उसको सफाई का फायदा मिलेगा। अब सफाई तो आसान चीज थी, जो भी सच्चाई के कानून पर अमल करेगा उसको भी सच्चाई का फायदा मिलेगा। अच्छा, जो जितना अमल करेगा उतना उसको फायदा मिल जाएगा, लेकिन जो जितना अमल नहीं करेगा उतना मुश्किल में बाकी रहेगा, उतना मुश्किल में बाकी रहेगा। अब ये एक और मसला होता है कि बाज़ मुश्किलात ऊपर की होती हैं और बुनियादें सही होती हैं, बाज़ मुश्किलात बुनियादों की होती है और ऊपर से सही होता है। तो ये बहुत ज़्यादा देखना पड़ता है हमें कि कौन सी कौम ऐसी है जिसकी बुनियाद सही है, मुश्किल ऊपर से है, जिसका ज़ाहिर ख़राब है और मुश्किल बुनियाद के अंदर है, और जाहिर है कि ऐसी कौम भी होगी जिसका ना ज़ाहिर अच्छा है ना बुनियाद अच्छी है, ये भी हो सकता है। तो बहरहाल इस प्रश्न के अंदर हम बहुत ज़्यादा ना जाएं, मैं सिर्फ दीन के इस इतलाकी हैसियत पर, यानी इम्प्लीमेंट होने की हैसियत पर, प्रैक्टिकल हैसियत के ऊपर बहुत ज़्यादा इसरार करता हूँ। और मैं ख़ासकर जब मगरबी मालिक में हाज़िर होता हूँ तो इस मसले को बहुत ज़्यादा कह रहा होता हूँ। उसकी वजह मैंने पिछले साल आपकी खिदमत में अर्ज़ की कि आपके और मेरे बच्चे हमारे दादा की ज़माने की गाड़ी को जो नहीं चलती ज़्यादा अरसे गैराज में नहीं छोड़ेंगे। हमारे दादा की अगर एक गाड़ी थी जिससे हमारा एक इमोशनल अटैचमेंट था तो हमने तो अपने गैराज को ऑक्यूपाई होने दिया, लेकिन अगर हम ना हुए और हमारे बच्चों के हत्ते वो गाड़ी चढ़ गई जो चलती भी नहीं है तो ज़्यादा अरसे गैराज में नहीं रहेगी, ये फारिग हो जाएगी। सिर्फ एक सूरत में बाकी रहेगी कि म्यूज़ियम वालों ने इसके दाम लंबे लगा दिए, वरना गाड़ी गई सही, और आपका और मेरा इमोशनल अटैचमेंट इस गाड़ी को वहाँ पे नहीं रोक पाएगा। तो आयज़ान मोहतरम, अगर दीन की प्रैक्टिकलिटी, इसका इसकी एफिशिएंसी, और मैं इसको 3 हिस्सों में तकसीम करता हूँ, 3 लेवल्स में, प्रोडक्टिविटी, एफिशिएंसी और एक्सीलेंस। तो कम से कम लेवल में प्रोडक्टिविटी, दीन की प्रोडक्टिविटी साबित होनी चाहिए, और अगर कहीं एक्सेलेंस साबित हो गई दीन की तो फिर तो समझ लीजिए आप मुतमईन हो गए, आपकी नस्लों ने सिवाय दीन कोई काम नहीं करना है। तो अब ये कैसे होगा, और सिर्फ नज़रिए पे बात ना की जाए, कुछ बातें ये भी कर दी जाए जिसको लेके आप उठें तो आपको ये पता हो कि चलो इस पे तो अमल करना शुरू कर दें ताकि फ़ायदा नसीब होना शुरू हो जाए, पहले से भी फ़ायदा हो रहा है और ज़्यादा बढ़ जाएगा। दूध भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। अच्छा, हम सबको तकरीबन ये बात पता है, इस पर हमारा यकीन है, वो ये कि दीन मुफीद है, दीन फ़ायदेमंद, कहाँ, दुनिया में या आखरत में। अच्छा, अब अगर मैं ये कहूँ कि आखरत में, इसका मतलब है कि दुनिया के लिए मुझे बेदीन के पास जाना पड़ेगा, फिर इसका मतलब है ये दीन कामिल नहीं हो सकता। तो अगर दीन कामिल है तो दुनिया की मुश्किल भी हल करे, आखरत की मुश्किल भी हल करे। और अगर खुदा न करे नाऊज़ु बिल्लाह कोई हमसे ये कहे कि भाई आखरत आखरत है, दुनिया में काम नहीं आता, तो फिर मैं क्या दुनिया के लिए नाऊज़ु बिल्लाह ताला अबू जहल के पास जाऊंगा क्या? या इल्म है या जहल है, या हक है या बातिल है, या हिदायत है या गुमराही है। अगर दीन की सारी खासियतें आखरत में काम आती हैं तो फिर दुनिया के लिए मुझे बेदीन के पास जाना पड़ेगा, बातिल के पास जाना पड़ेगा, गुमराही के पास जाना पड़ेगा, जो बात सही नहीं है। और ये बात कौन कह सकता है कि दीन सिर्फ आखरत में काम आता है, जिसने खुद दीन पर अमल नहीं किया है।
वो अपनी बेअमली और बेदीनी को छुपाने के लिए ये कह देगा कि देखो दीन मेरे काम नहीं आया चूंकि ये आखरत में काम आएगा। ऐसा नहीं है, दीन दुनिया में काम आएगा, दुनिया में काम आएगा। अलबत्ता ये मुझे और आपको तय करना पड़ेगा कि काम आना किसे कहते हैं, काम आना किसे कहते हैं। बहुत तेजी से मैं इससे गुजरना चाह रहा हूं, लेकिन चूंकि ये बहस ऐसी है कि अगर आपके लिए मुमकिन हो तो कम से कम अपने बच्चों के साथ ये नजरियाती बहस मुकम्मल कीजिएगा। अपने बच्चों के साथ, आप अपने साथ भी कर चुके हों लेकिन कम अज कम अपने बच्चों के साथ इस बहस को तमाम तर बारीकियों के साथ लेके जाके कर लीजिएगा। क्यों? अगर आप ये कहेंगे बेटा ये करो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, पहले क्लियर हो मदद करने का मतलब क्या है। मदद करने का मतलब क्या है, मैं एक मिसाल आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद को, अल्लाह के नबी मदीना तशरीफ लाए, जंग तबूक हुई, जंग तबूक के अंदर मुसलमानों की गुरबत का एक माना में गुरबत यानी फ़ख्र का, और वो जो मैंने गुरबत शुरू में कहा था उसका मतलब वतन से दूरी था, ये दोनों गुरबत ऐसा ना हो वो गुरबत आप वहाँ पे लगा दें, इस गुरबत का मतलब फ़ख्र है, पावती का ये आलम था। और वो जंग की मैदान जंग की सख्ती की वजह से था कि मुसलमान एक मौके पर एक खजूर को कई लोग मुँह में रख रहे थे। एक मौका ये भी आया था कि भाई सबकी जान बचाने के लिए जरूरी पड़ रहा था कि चंद खजूरें थी और लोग काफी थे, तो ये तय हुआ कि एक आदमी थोड़ी देर मुंह में रखेगा फिर दूसरे को दे देगा। ये भी हुआ है। अब अगर हमसे कोई कहे भाई मुसलमान इस्लाम के जरिए कामयाबी हासिल कर रहे थे, अल्लाह के रसूल ने कहा था कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लहू, फिर ये क्यों हुआ? तो हमें कहना पड़ेगा कि पहले ये सोच लो कामयाबी का मतलब क्या है। कामयाबी का मतलब अगर कोई बैंक बैलेंस समझ रहा है तो वो नहीं है, लेकिन कामयाबी का मतलब बैंक बैलेंस से बढ़कर है। वो किस तरीके से? वो इस तरीके से कि जिसके पास बैंक बैलेंस होगा उसके पास क्या होगा? उसके पास इत्मीनान होगा और सुकून होगा, आइडियली स्पीकिंग, और ज्यादातर वो भी नहीं, वो नहीं होता। अगर हुआ किसी के पास बैंक बैलेंस हुआ, सब कुछ दुनिया से हुआ, आइडियली स्पीकिंग जो इसके पास होगा वो इत्मीनान और सुकून होगा। खुदा नमताल सूरह कुरैश के अंदर कहता है हम दौलत नहीं देंगे लेकिन तुम्हें भूख का एहसास भी नहीं होगा। हम ये नहीं कह रहे कि दुश्मन नहीं होगा, हम ये कह रहे हैं तुम्हें खौफ का एहसास नहीं होगा। अब ये देखें क्रस यहां पर है, खुदा मुश्किल को मुश्किल हटा के हल नहीं करता, मुश्किल के रिजल्ट से बेनियाज करके हल कर देता है, ऐसे हल करता है। तो اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج, यानी एक दफा ये होता है हम ये कहते हैं तुम ये काम करो मशहूर हो जाओगे, सही है? दीन ये नहीं कहता, कहता है मैं तुम्हें सिखाऊंगा, तुम ऐसा करोगे पूरी दुनिया भी तुम्हारी मुखालिफ हुई ना तुम्हें परवाही नहीं होगी। शोहरत नहीं देगा, शोहरत से बेनियाजी देगा। दौलत नहीं देता, दौलत से बेनियाजी देता है। इसको हम कहते हैं बगैर जर के अबू जर बनाता है। हाँ ये कर देता है। पैसा धेले का नहीं है, बेनियाज इंसान, एक ढेला भी नहीं है हाथ में, बेनियाजी का ये आलम है कि अमीर शाम पीछे पीछे फिर रहा है कि कुछ ले लो भाई जान छोड़ दो, और उनको कोई परवाह नहीं है। तो ये जो स्टैंडर्ड्स हैं ये आपके मेरे बच्चों के लिए बिल्कुल क्लियर हो कि हम अपने दीन के जरिए क्या लेना चाह रहे हैं, ज़ाहिर बच्चों की तो बाद में क्लियर हो, पहले हमारे लिए क्लियर हो, वरना हम बहुत कन्फ्यूज़ हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ हो सकते हैं कि बाद में मिसाल के तौर पर किसी को दुनिया में कामयाबी हासिल करता देखा तो अपने आप से पूछा कि मैंने तो इतना मांगा था मुझे क्यों नहीं मिला। तो स्टैंडर्ड्स को बहुत बारीकी से आखिर तक ले जाके सही कर लीजिएगा, वरना इस दुनिया में चैलेंज उठाना बहुत मुसीबत हो जाएगी। अब मिसाल के तौर पर चूंकि बहुत जदीद मिसाल है इसलिए मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ, उस मर्द बुजुर्गवार इब्राहिम ज़कज़की को देखिएगा, परचम अहले बैत उठाया था,
जिसने कामयाबी का वादा दिया था, चार बच्चे शहीद हो गए, खुद जिंदान में। देखिए मैं आपको मुतमईन होकर अर्ज़ कर रहा हूँ, अगर ये आदमी वही है जो हम पहचान पा रहे हैं, ये खौफजदा नहीं होगा, ना ये महरूमियत और नाकामी का एहसास करेगा। ये इस वक्त इतना खुश होगा कि मैं बता नहीं सकता आपको। क्यों? इसको ये समझ में आ गया कि औलाद होना नेमत नहीं है, औलाद का आला हदफ पे कुर्बान होना उससे बड़ी नेमत है। औलाद तो इतने लोगों की है जो उनकी आंख में कांटा बनी हुई है, औलाद होना कहां से नेमत है? बहुत सारी औलादें आंखों में कांटा बनी हुई हैं। अमीरुल मोमिनीन का फरमान, एक वक्त आएगा तुम पर कि तुम्हारी औलादें तुम्हारी आंखों में कांटा बन जाएंगी और बारिशें तुम्हारे लिए नेमत के बजाय जहमतों का सबब बनेंगी। खुतबा मौजूद है। तो औलाद होना नेमत नहीं है, औलाद आला हदफ में काम आए, इनकी चारों औलादें काम आ गई, चार बेटे काम आए। पिछले साल तीन बच्चे रोज़े खुश के दिन शहीद हुए थे, इस दफा एक और शहीद हो गया। ये कामयाबी नहीं है कि तुम्हें 2 करोड़ आदमी अपनी तंजीम का हेड मान रहे हैं, नहीं, ये कामयाबी नहीं है। कामयाबी ये है कि तुमने अल्लाह के नाम को बुलंद रखने के लिए कुर्बानियां क्या क्या दी। बंदे खुदा ने सब कुछ कुर्बान कर दिया, सब कुछ कुर्बान कर दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम लोग ऐसे अच्छे दौर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं जहाँ अमली मिसालें किताबों की नहीं, अमली मिसालें हमारी आंखों के सामने हैं। सिर्फ एक बात सोचने की है, शायद इसकी नस्लों को मुसलमान हुए 100 साल नहीं हुए होंगे अभी, शायद इसको और इसकी नस्लों को शिया हुए 50 साल भी नहीं हुए होंगे। ये इतना आगे कैसे चला गया, ये इतना आगे कैसे चला गया, ये बहुत सोचने वाली बात होगी। और ये इस बात पे दलील है कि अगर लोग इरादा कर लें, अफराद इरादा कर लें, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी कौम पीछे नहीं है। मैं कभी भी इस बात को नहीं कहता हूँ, लेकिन मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ, रास्ता किसी का भी बंद नहीं हो सकता, रास्ता सबके खुले हो सकते हैं अगर मेहनत करने का इरादा करे, जुरअत हो, हक पे चलने की ताकत हो, कुर्बानी देने का हौसला हो, तो बहुत सारे रास्ते खुले हुए हैं। तो मैं वापस आता हूँ इस मौजू के ऊपर कि दीन में अमलियत होनी चाहिए, दीन की प्रोडक्टिविटी, एफिशिएंसी और एक्सीलेंस, वो अगर हमारे बच्चों के सामने साबित हो तो फिर काम उनके लिए आसान है, लेकिन पहले हमारे लिए साबित हो। क्योंकि वालदैन यकीनन बच्चों के लिए किसी ना किसी हद में मॉडल ऑफ एक्सीलेंस होते हैं, और बुरी वो जगह होती है बच्चे के लिए जहाँ उसका मॉडल ख़राब हो रहा हो, फिर बेचारे के लिए सरवाइव करना बहुत सख्त हो जाता है। तो आपके और हमारे कंधों में बड़ी जिम्मेदारी बनती है, दीन की इस इफादियत को हमें अपनी जात में पहले साबित करना होता है। अच्छा, इसको साबित करने के लिए मिसाल के तौर पे क्या करें? मैं एक रास्ता आपकी खिदमत में अर्ज करने की कोशिश करता हूँ। वैसे तो बहुत आसान रास्ता है, दीन पर अमल करें, लेकिन दीन बहुत बड़ा है देखने के एतबार से, लाखों हदीसें हमारे पास मौजूद हैं, तो हमें एक प्रैक्टिकल लाइन चाहिए होती है कि भाई ये आपकी लाइन ऑफ एक्शन है जो सबको समझ में भी आए और करने के काबिल भी हो। अगर मैं लाइन ऑफ एक्शन आपको ऐसे दे दूं कि पहले आप जाइए मिसाल के तौर पर खोम मुकद्दस या नफ़ अशरफ के अंदर, वहाँ जाकर पहले 12 साल तालीम हासिल करें, तो आपके लिए प्रैक्टिकल नहीं होगी, बहुत सों के लिए नहीं होगी, अलबत्त कुछ के लिए होगी अभी, लेकिन लाइन ऑफ एक्शन ऐसा होना चाहिए, आप यहाँ से निकल रहे हो ना, आपको पता हो करना क्या है, ऐसा होना चाहिए। तो मैं चंद ऐसी बातें आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा, एक बार फिर दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद और मैं अपनी ज़िंदगी में सोचता ये हूँ कि आपको वो पस मंज़र भी बताता चलूँ जिसमें जो अराइज़ पेश कर रहा हूँ, क्यों पेश कर रहा हूँ, पस मंज़र भी अर्ज़ कर दूँ। तो होता ये है हमारे साथ कि किसी के पास भी इल्म का ज़खीरा नहीं होता, हमारे जैसे जो तालिबे इल्म होते हैं, कुछ लोगों के ऊपर अल्लाह शायद कोई इनायात खासा कर देता हो, उनके पास कोई ऐसा इल्म का ज़खीरा होता हो जो कभी ख़त्म नहीं होता है। हम लोगों के साथ ऐसा नहीं होता, हम लोगों को मुसलसल पढ़ते रहना होता है, मुसलसल सीखने की कोशिश करना होती है। तो उसका एक रास्ता ये होता है कि हम अहले बैत अतहार सलामुल्लाह अलैहिम अजमईन की रिवायात को पढ़ते रहें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल।
जब हम इन रिवायात को पढ़ रहे होते हैं तो कुछ रिवायात ऐसी मिल जाती हैं जिस पर मतलब मेरे जैसे तालिब इल्म का दिल चाहता है मैं खुद अमल करूं। अमल कर लिया, फ़ायदा देख लिया, अब बोलूं तो फ़ायदा है। क्यों? मैं मजबूती के साथ बोल सकता हूं, क्योंकि मैंने खुद थोड़ा बहुत अमल करने की कोशिश कर ली है। तो अब मैं मामूलन अपनी ज़िंदगी में कोशिश कर रहा होता हूँ कि जहाँ से भी अहले बैत अथार की रिवायात पढ़ूँ उनमें से कुछ को अपनी ज़िंदगी के लिए मुंतखब करूँ। सब को इसलिए नहीं कर पाता कि बाज़ पैसे जानी भी होती हैं, बाज़ वक़ात ऐसी होती हैं कि इस पर फ़िलहाल अमल नहीं हो सकता है, वो किसी ख़ास कंडीशन में अमल होगा। बाज़ ऐसी होती हैं जो समझ में आता है कि भाई ये हमारी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती हैं और ये फ़ौरन अमल में लाई जा सकती हैं। तो उनको हम इख्तियार करें, उनके ऊपर कुछ दिन प्रैक्टिस करें, कुछ हफ्ते प्रैक्टिस करें, थोड़ा बहुत पहले भी शायद कर रहे हो, थोड़ा बहुत तर्क कर रहे हो, उसको थोड़ा सही करने की कोशिश करें, देखें इससे क्या मिला, क्या मिला इससे। अगर समझ में आ गया कि ये मिलता है तो ये तो बहुत ही अच्छा हो गया, आपको यकीन मिल गया, आपको एक हद में यकीन हासिल हो गया, तो उसमें फिर लुत्फ आपके पास ज़्यादा है बयान करने का भी, और उसका असर भी अल्लाह ने फिर ज़्यादा रखा हुआ है। तो मैं आपकी खिदमत में दो हदीसें बुनियादी तौर पर अर्ज़ करना चाहूँगा आज, और कल इंशाअल्लाह शहादत की मुनासबत से थोड़ा बहुत तारीखी वाक़ियात, तारीखी तज़िये की तरफ जाएंगे जो मौला ग्यारहवें इमाम इमाम हसन असरी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी में। अल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आलि मुहम्मद। आज इन दो अहदीस के ऊपर मुतमरकज़ करते हैं। पहली हदीस है, बहुत नफीस हदीस, बहुत सादा सी हदीस है, आपने शायद ज़िंदगी में पहली भी बहुत दफ़ा सुनी हो, लेकिन हमारे लिए एक लाइन बना देती है ये हदीस। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का एक वाक़या बयान करते हैं। अम्बिया के वाक़यात में कुछ वाक़यात ऐसे हैं जो सिम्बॉलिक होते हैं, यानी वाक़या एग्जैक्टली ऐसा नहीं हुआ है, किसी सिम्बोलिज्म का साथ लिया गया बयान करने के लिए, किसी भी वजह से, चूँकि हमें समझ में नहीं आता कि असल में क्या हुआ। ये भी मुमकिन है कि वाक़या एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ हो लेकिन उसके पीछे पैगाम सिंबल्स के ज़रिए से दिया गया हो, अलामतों के ज़रिए से दिया गया हो। मिसाल के तौर पर यह कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने दो आदमी आए, वो एक दूसरे के साथ झगड़ा कर रहे थे, आइनन यही हुआ होगा और पीछे कुछ और समझाने की कोशिश की गई है। तो अब इस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ एक दफ़ा एक वाक़या हुआ, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा थे। अब मैंने बताया इसमें सिम्बोलिज्म बहुत ज़्यादा हो सकती है लेकिन मैसेज बिल्कुल क्लियर है। तशरीफ़ फरमा थे, छः अफराद आए उनके पास, तीन सीधे हाथ की तरफ, तीन उल्टे हाथ की तरफ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने देखा, अच्छा ज़ाहिर है अम्बिया फ़ौरन समझ जाते हैं कि भाई अब जो है वो कुछ सीखने का या सिखाने का वक्त आया हुआ है। तो जैसे ही वो सीधे हाथ पर आए, उल्टे हाथ पर आए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सीधे हाथ वालों तीन को देखा और कहा कि आप कौन हैं। फ़र्ज़ करें था सलाम दुआ, इसके बाद पूछा कि आप कौन हैं, तो आने वाले में से एक ने कहा कि मैं अक्ल हूँ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आपकी रिहाइश कहाँ पर है। कहा कि मेरी रिहाइश तुम्हारे सर में, दिमाग में। सही, अब हम मुख्तलिफ ताबीरात इस्तेमाल कर सकते हैं, सर भी कह सकते हैं, दिमाग भी कह सकते हैं, और कोई और ताबीर अगर इस तरह की आप इस्तेमाल करना चाहें, जहन के अंदर ये भी कह सकते हैं आप। बहरहाल अक्ल ने कहा कि मेरी रिहाइश यहाँ पर है। उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दूसरे से पूछा कि भाई आप कौन हैं। उसने कहा कि मैं मोहब्बत हूँ। आपकी रिहाइश कहाँ पर है। कहा कि दिल में, या आप इसे कल्ब भी ताबीर कर सकते हैं, कल्ब में या दिल में ताबीर कर सकते हैं। ये जो मैं आपकी खिदमत में कह रहा हूँ ना, ताबीर कर सकते हैं, ये मुख्तलिफ उलूम की टर्मिनोलॉजीज़ के डिफरेंस की वजह से है। फ़िलासफ़ी में ये टर्मिनोलॉजीज डिफरेंट होती हैं, इरफान जिसको आप मिस्टिसिज्म कहते हैं उसके अंदर टर्मिनोलॉजीज डिफरेंट होती हैं, और अहदीस के अंदर भी इसकी टर्मिनोलॉजी जो इस्तेमाल होती हैं वो इसी वजह से मुख्तलिफ तर्जुमे हो जाते हैं। तो अभी मैं कुछ कहूँ, दोनों ना कहूँ, तो फिर बाद में कल मुझसे कोई कह सकता है भाई आपने ये कह दिया जबकि वहाँ पर ये लिखा था। ये डिपेंड कर रहा होता है कि आपका जो पर्सपेक्टिव है देखने का वो किस किस्म का है, लेकिन मीनिंग आपको समझ में आ ही रहे होते हैं। तीसरे से पूछा आप कौन हैं। उसने कहा कि मैं शर्म हूँ। और उन्होंने पूछा कि आपकी जगह कहाँ पर है। कहा कि आँख में। अच्छा, अब हम सबको मालूम है कि ये जो दिमाग है या सर है या ब्रेन है जो मेरे और आपकी खोपड़ी के अंदर एक गोश्त का लोथड़ टाइप का है, इसके अंदर कोई नहीं रह रहा है। ये जो हमारा दिल है फिजिकली, ज़ाहिर है कि इसके अंदर कोई नहीं रह रहा है। हमारी आँखों के अंदर फिजिकली कोई नहीं रह रहा,
लेकिन हम सबको मालूम है कि इन सब का कोई कनेक्शन हमारी रूह से है, कुछ ना कुछ ताल्लुक हमारी रूह से है। गर्चे ये फिजिकल पीसेस हैं, फिजिकल ऑर्गन्स हैं, लेकिन इनका कोई ना कोई ताल्लुक हमारी स्पिरिट, हमारी सोल, हमारी रूह, फिर मैं वही कर रहा हूँ, मुख्तलिफ साइंसेज में मुख्तलिफ इस्तिलाहात हैं, उनसे कोई ताल्लुक है तो हम उस ताल्लुक को देखते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा अक़ल, कहा आपके सर में, आपके जहन में, आपके दिमाग में, कहा कि मोहब्बत, कहा आपके दिल में, आपके कल्ब में, और शर्म व हया, कहा कि आपकी आँखों में। सही, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उल्टे हाथ पे मौजूद बाकी तीन से पूछा कि आप लोग कौन हैं, पहले वाले से पूछा आप कौन हैं, कहा कि मैं तकब्बुर हूँ, पूछा आपकी रहाइश कहाँ पर है, कहा सर में। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा कि क्या आप और अक़ल मिल के रहते हैं, तो तकब्बुर ने कहा कि नहीं, जब मैं हूँ तो अक़ल चली जाती है। सारा पकड़ने का पॉइंट यहाँ पर है, जिस पे आपने समझ लिया और उसको फ़ौरन पिक कर लिया। दूसरा सवाल पूछा आप कौन हैं, कहा कि मैं हसद हूँ, कभी आपकी आपका मकाम कहाँ पर, कहा कि दिल में। फिर वही सवाल, आप और मोहब्बत साथ साथ हैं, कहा नहीं, जब मैं आऊँ तो मोहब्बत को जाना होता है, जाना पड़ेगा। तीसरी चीज़ क्या है, तीसरी चीज़ लालच है, आपकी जगह कहाँ है, आँख में, क्या आप साथ हैं, कहा कि नहीं, जब मैं आऊँ तो शर्म हया को जाना पड़ता है। सही, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। अच्छा, ये जो रिवायत है आपने बहुत दफ़ा सुनी भी है, मैंने भी बहुत दफ़ा सुनाई भी है ये रिवायत, और मैं तकरीबन ये सोच कर आया हुआ हूँ इस माह मुहर्रम में कि जहाँ कहीं जाऊँगा ये सुना दूँगा, जहाँ कहीं जाऊँगा ये सुना दूँगा। क्यों, उसकी वजह ये है कि मैं देखना चाह रहा हूँ कि इससे फ़ायदे क्या क्या होते हैं, इस रिवायत से लोगों पर असर क्या क्या होने। सही, अच्छा अब इस रिवायत से क्या असर होना है, एक तो यह है कि एक रिवायत है, ज़ाहिर रिवायत नफीस होती है, इसको आप याद करेंगे आपके अंदर इल्म बढ़ता है, लेकिन ज़ाहिर इल्म बढ़ाना हदफ नहीं है, इल्म बढ़ाना ज़रिया होता है, वसीला होता है, हदफ अमल होता है, अमल होता है। अब आपके पास क्या है, आपके पास ज़िंदगी गुजारने के लिए गोया एक ब्लूप्रिंट तैयार हो गया, एक ब्लूप्रिंट तैयार हो गया। अच्छा, अगर ये छः हुई हैं, तीन इधर और तीन इधर, तो फिर ये समझ लीजिएगा इन तीनों के नीचे पता नहीं कितनी कहानी होगी जिसका टॉप पर तीन आए हैं। सही है, इसका मतलब है ये जो तीन है ना, ये खूबियों के हेड्स हैं, इनके नीचे इनका लश्कर होगा। सही है, और ये जो तीन उल्टे हाथ पर हैं, ये बुराइयों के सरबराह हैं, सरगना हैं, इनके नीचे इनका लश्कर होगा। सही है, अब मैं और आप क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिकली जो मुझे और आपको कर लेना चाहिए, हम ये देखें कि हम इस फॉर्मूले में किससे ज्यादा नजदीक हैं, किससे ज्यादा नजदीक हैं। अब मिसाल के तौर पर पहली जो इक्वेशन बन रही है, जो ज़ाहिर है कि उसका प्रोपोर्शन बिल्कुल रिवर्स में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, वो ये कि अकल और हसद, तो जितनी अकल बढ़ेगी, अकल और तकब्बुर, जितनी अकल बढ़ेगी तकब्बुर ख़त्म, और जितना तकब्बुर बढ़ेगा उतनी अकल ख़त्म। सही, अब मेरे जैसे को क्या करना चाहिए, मेरे जैसे को फौरन ये जज करना चाहिए कि अगर मेरे अंदर अकल कामिल हो, इसका मतलब है तकब्बुर नहीं होगा, और अगर तकब्बुर हुआ, इसका मतलब है अकल नाकिस होगी। और जितना मौजूआत में मेरी ज़िंदगी में तकब्बुर बढ़ता चला जाएगा, मेरी अकल नाकिस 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 ख़राब से ख़राब तर होती चली जाएगी। सही है, अच्छा अब वो तकब्बुर कितनी किस्म के होते हैं, तकब्बुर आता क्यों है, तकब्बुर को निकालना कैसे है, ये समझ लीजिए कि इस एक रिवायत को अगर कोई ले ले और इस पर एक दो अशरे पढ़ ले, कोई मुश्किल काम नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं। आप हदीस उनवान बसरी को ले लें, मेरा ख्याल में तीन चार अशरे तो आराम से पढ़ लेंगे, कोई इशू नहीं है। आप इस एक रिवायत को ले लें और एक दो अशरे पढ़ना चाहें, बहुत आराम से पढ़े जा सकते हैं। मसलन इसमें एक चैप्टर है अक्ल, अक्ल किसे कहते हैं, अकल की निशानी क्या होती है,
آیا فرعون کے پاس عقل ہے؟ اگر اس کے پاس عقل نہیں ہے تو یہ جو دنیا کی کامیابیاں یہ کیوں ہیں؟ یہ عقل نہیں ہے تو کس کے ذریعے؟ آیا عقل کے مقابلے میں جہل ہوتا ہے؟ جبکہ ہم معمولاً سنتے ہیں کہ علم کے مقابلے میں جہل ہوتا ہے. تو پھر یہ جو عقل ہے جو تکبر کے مقابلے میں آ رہی ہے, جبکہ فرعون تکبر کی بین الاقوامی علامت ہے, وہ ایک سمبولک آئیکون ہے تکبر کا, پھر اس میں عقل نہیں ہونی چاہیے تھی. اگر عقل نہیں ہونی چاہیے تھی تو مملکت مصر کیسے چلا رہا تھا؟ یہ صحیح ہے. پھر ہم جو ایک اور بات سمجھنی پڑتی ہے وہ یہ کہ اگر مثال کے طور پر بے عقل انسان مملکت مصر چلا سکتا ہے تو ممکن ہے بے عقل امریکہ چلا رہا ہو, ممکن تو ہے. بے عقل انسان مملکت مصر چلا رہا تھا اور بہت اچھی بھی چلا رہا تھا, تو بے عقل انسان تو دنیا کا کوئی بھی کام کر سکتا ہے, پھر لوگ اس کو بے عقل کیوں کہیں گے؟ اس کا مطلب ہے جس کو لوگ عقل مند کہتے ہیں شاید خدا اسے بے عقل کہتا ہے. یہ ویلیوز کا اتنا ڈفرینس ہو سکتا ہے؟ ہاں ہو سکتا ہے, یہ روایت تو یہی کہہ رہی ہے. اتنی دور تک آپ سوچتے ہوئے جا سکتے ہیں, پھر آپ اپنے آپ سے ایک سوال کر سکتے ہیں, اگر لوگ مجھے عقل مند کہہ رہے ہوں تو کیا گارنٹی اس بات کی ہے کہ میں اللہ کے نظام میں بھی عقل مند ہوں؟ کیا گارنٹی ہے؟ ممکن ہے کہ آپ کو اور مجھے دنیا کا نظام عقل مند ترین کامیاب ترین انسان کہہ رہا ہو اور اللہ اسی طرح مجھے بے عقل کہے جیسے وہ فرعون کو بے عقل کہتا ہے. اور مثلا قوم بنی اسرائیل کے لیے خدا تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بانهم قوم لا يعقلون, تم ان کو اکٹھا سمجھتے ہو جبکہ ان کے دل متفرق ہیں, منتشر ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ قوم ہے جس کے اندر عقل و شعور نہیں ہے. ہم تو کہہ رہے تھے سب سے زیادہ نوبل پرائز ان کے پاس ہیں, ہم تو کہہ رہے تھے ساری دنیا کی کامیابیاں ان کے پاس ہیں, ہم تو اپنے دوستوں کو کہتے ہیں آپ لوگ ان کی طرح کیوں نہیں کرتے؟ اور خدا متعال فرماتے ذلک بانہم قوم لا یعقلون, اصل ان کے پاس عقل نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری ٹرمنالوجیز میں اور خدا کی ٹرمنالوجیز میں, ہماری ویلیوز میں اور خدا کی ویلیوز میں بہت بڑا فرق ہے. تو یہ فرق ہمیں کیسے سمجھ میں آئے گا؟ ان روایات سے. ہماری زندگی کا لائن آف ایکشن کیسے بنے گا؟ ان روایات سے. پھر ایک اور سوال بھی ہے, اگر میں نے ان روایات پہ عمل کر لیا اور میں صاحب عقل ہو گیا اور دنیا کی ساری کامیابیاں میرے ہاتھ سے نکل گئیں تو کیا میں صبر کروں گا؟ پھر کیا ہوگا؟ آپ نے دیکھا کتنی سادہ سی ایک روایت تھی اور نتائج کو کہاں کہاں تک پہنچ گئے. اس کو ہم کہتے ہیں حدیث فہمی, حدیث سمجھنے کی صلاحیت. آپ اور میں بہت ساری حدیثیں نہیں جانتے ہیں, اور جو حدیثیں جانتے ہی ہیں اس کو سمجھنے میں کافی مشکل سے دو چار ہیں, کافی مشکلات ہیں ہمارے لیے. اللہ انشاءاللہ دونوں مسائل کو حل فرمائے گا. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. تو ہمیں اس روایت کی روشنی میں یہ سوچنا پڑے گا کہ بھائی وہ عقل جس کو روایت میں بیان کیا ہے ما یعبد به الرحمن, عقل وہ صلاحیت ہوتی ہے جس کے ذریعے سے رحمان کی بندگی کی جاتی ہے, عقل وہ ہوتی ہے. بس یہ جو گٹھ جوڑ ہے یہ عقل نہیں ہے, یہ جو پیور کیلکولیشنز ہیں یہ شاید عقل نہیں ہوں گی, یہ جو صرف اس بات پر ہے کہ چار پیسے کیسے بنیں گے, پانی کہاں سے آئے گا, روٹی کہاں سے ملے گی, یہ عقل نہیں ہے, چونکہ ساری جانوروں میں بہت اچھے طریقے سے پائی جاتی ہے اور انسان کے اندر کچھ اور ہونا چاہیے تھا, ورنہ اس کا طور امتیاز ہی کیا ہے. پھر ہم لوگ ساری اکاؤنٹنسی اور اکنامکس اور پلاننگ کو کرنے کے بعد اپنی زندگی کے لیے جو پلاننگ کر لیتے ہیں وہ کروڑوں سال سے چونٹیاں بغیر ان تمام سائنسز کی کر رہی ہیں. بڑی بڑی مہارتوں کے بعد ہم جو بلڈنگز کھڑی کرتے ہیں وہ دنیا کے کچھ جانور کروڑوں سال سے بغیر ان یونیورسٹیز کے کیے چلے جا رہے ہیں. جن ڈیمز کو بنانا ہم نے بڑی محنت سے سیکھا ہے,
इतने इतने से जानवर डैम बना लेते हैं अपनी ज़रूरत के मुताबिक के। इसका मतलब है ये ज़िंदगी की मुश्किलात हल करने की सलाहियत तो है, ये भी बहुत अच्छी है, अगर कोई ये भी ना रखे तो उस छोटे से जानवर से भी पीछे चला जाएगा। अकल नहीं है, ये अकल नहीं है, अकल कुछ और है। अकल क्या है? चलिए अब हम क्या करते हैं, रिवायत के इसी जो रिवायत ने हमें रूल्स दिए हैं, रेगुलेशंस दिए हैं, इनसे फ़ायदा उठाते हैं। फ़र्ज कर लेते हैं कि भाई मुझे अकल चाहिए, ये रिवायत मुझसे क्या कह रही है, आयतुल्लाह उज़्मा अराकी होते थे, फौत हो गए, उनकी और उनके जैसे उलमा फुकहा उरफा शुहदा की अरवाह की अज़मत के लिए बुलंदी के लिए दुरूद भेजें, मोहम्मद वाले मोहम्मद। बहुत पहले की याद है, हम लोग जैसे आप और हम बहुत पुरानी वाली उर्दू में कहते थे यादिश बखैर, उसकी याद खैर आफियत, 1900 मेरे ख्याल में 85 था, तो मैं कौम आया हुआ था और कौम से वापस जहाँ एक मदरसे में पढ़ता था खौनसार में, मौलाना साहब जानते हैं, वहाँ पे जा रहा था, शदीद बर्फ़बारी हो रही थी, शदीद बर्फ़बारी हो रही थी, कौम से मैंने एक रिसाला ख़रीदा था, उस ज़माने में छपता था, अभी भी शायद छपता होगा, हौज़ा नाम करके, उसमें आयतुल्लाह उज़्मा अराकी का एक इंटरव्यू छपा था, बहुत तुलानी इंटरव्यू था, बहुत लंबा इंटरव्यू था, 4 घंटे का वो सफ़र था, मेरे ख्याल में मुझे उसको पढ़ने में बहुत वक्त लग गया था, तो वो इंटरव्यू मैं पढ़ रहा था, मुझे याद है बहुत बर्फ़बारी हो रही थी, बड़ा अजीब माहौल था और वो इंटरव्यू बहुत ही अजीब था, इंटरव्यू लेने वाला भी कोई कमाल का इंसान था, उसने आयतुल्लाह उज़्मा से बड़े अजीबोगरीब सवाल किए, बहुत कारामत सवाल, तो उसने एक मौके पर आयतुल्लाह के सामने कहा कि आगा कोई अखलाकी नसीहत करें, कोई अखलाकी नसीहत करें, उनकी ज़िंदगी से भी पूछा, उनके तजुर्बों से पूछा, उसके बाद उसने पूछ के कहा कि अखलाकी नसीहत करें, तो उसने लिखा कि हाजी आगा थोड़ी देर के लिए खामोश हो गए, उसने ब्रैकेट्स लिखी लगाई हुई थी, उसने कहा हाजी आगा थोड़ी देर के लिए खामोश हो गए, उसके बाद उनका लहजा जो है वो नमी की तरफ चला गया, रिक्त की तरफ चला गया, और उसके बाद उन्होंने एक शेर पढ़ा और शेर का सिर्फ एक मिसरा पढ़ा और वो ये था दियो चूँ बिरून रवद फरिश्ते दर आयत, एक पूरा शेर है, इसका एक मिसरा है और इसका मतलब ये था, फिर उसके बाद कहने का वो पढ़ते रह गए, पढ़ने लगे, रोने लगे, उसके बाद ब्रैकेट में याद है उसने लिखा कि हाजी आगा ने बहुत क्रिया किया है। सही है, तो मतलब क्या है इसका, बहुत सादा सा मतलब है, इसका मतलब ये है कि जब दियो चला जाता है, जिन निकल जाता है, तो फिर फरिश्ता अंदर आता है, दियो चूं बिरून रवद फरिश्ते दर आयत। सही, मुझे नहीं पता अकल किसे कहते हैं, ये तो पता है तकब्बुर किसे कहते हैं, इस दियो को बाहर निकालो फरिश्ता अंदर आ जाएगा, मुझे नहीं पता। اللهم صل على محمد وآل محمد। भाई अकल क्या है, उसकी रूहानियत क्या है, उसकी नूरानियत क्या है, ये सब रिवायात में बयान हुआ है, फ़र्ज़ कर लेते हैं मुझे नहीं मालूम और मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ कि अकल कैलकुलेशन होती है या मिस कैलकुलेशन होती है, क्या होती है, कुछ कुछ तो पता है कि तकब्बुर किसे कहते हैं, एरोगेंस तो हम देख रहे हैं, अकल ना भी दिखाई दे रही हो एरोगेंस तो भर भर के दिखाई दे रही है, उसका तो अच्छी तरह पता है कुछ, उसका भी अच्छी तरह कुछ कुछ पता है, चलो लड़ो इसी से, इस तकब्बुर को निकाल लो, इल्म का तकब्बुर होता है, मकाम का तकब्बुर होता है, बाज़ औक़ात शोहरत का तकब्बुर होता है, बाज़ औक़ात सलाहियतों का तकब्बुर होता है, कभी पैसे का तकब्बुर होता है, हर चीज़ का कोई भी सलाहियत ले लो उसका एक तकब्बुर होता है, उसकी एक एरोगेंस होती है, आप जितनी भी एरोगेंस निकालते चले जाएंगे जिन दियो बाहर जाएगा और अक्ल बढ़ती जाएगी, अक्ल बढ़ती जाएगी। ये एक चैप्टर हमारे सामने आ गया। अच्छा, ये मेरी ज़िंदगी में गोया लाइन ऑफ एक्शन मिल गया मुझे, अगर मैंने अपनी ज़िंदगी में कहीं तकब्बुर देखा तो मैं समझ जाऊँ कि मेरी अक्ल अब मुसीबत पड़ गई है। मैं फ़र्ज़ कर लेते हैं अगर आपको वाकई इस पर यकीन हो जाए तो फिर क्या होगा, अगर आपने आज मिसाल के तौर पर 18 दिसंबर को अपने अंदर कोई तकब्बुर एहसास किया तो आज कम से कम आज समझ जाएगा कि आप आज फैटल मिस्टेक करने वाले हैं, क्योंकि आज आपकी बेअकली का दिन था, आप बड़ी गलतियां करने वाले हैं। इसका मतलब यह कि अगर आपने अपने अंदर तकब्बुर की कोई निशानी देख ली है और आपको कोई फैसला भी करना है
پہلے استغفار کر لیں, پہلے اس تکبر نکال دیں. کیوں؟ اگر آپ نے اس عالم میں فیصلے کرنے ہیں تو آپ نے سوائے غلطی کے کچھ نہیں کرنا ہے. تکبر سے لڑیں, اپنے اندر نشانیوں کو چیک کریں. تکبر کسے کہتے ہیں؟ گناہ کبیرہ اچھی کتاب ہے, اس میں جا کے دیکھ لیجئے تو آپ کو بہت ساری چیزیں اس میں مل سکتی ہیں. دو روایتیں میں نے عرض کی تھی, ایک روایت پہ کافی ٹائم لگ رہا ہے اور میں نے کہا یہ روایت بہت وسیع ہے, اس کی ڈیپتھ کافی زیادہ ہے, گھر سے دیکھنا ہے, بہت سادہ روایت ہے. اچھا, یاد کرنا مشکل نہیں ہے. تین کوالٹیز تھیں, عقل, محبت اور شرم و حیا, اور ادھر سے تھی تکبر, حسد اور لالچ. صحیح ہے؟ تو یہ تکبر کے بارے میں نے آپ کی خدمت میں تھوڑا بہت عرض کر دیا, اس کو جج کرتے رہیے. اچھا, یہ بھی میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ اخلاقی اور نفسانی بیماریاں بعض اوقات اتنی گہرائی میں ہوتی ہیں, شاید بعض اوقات نہیں اکثر ایسا ہی ہوتا ہے, اتنی گہرائی میں ہوتی ہیں, کم خوش نصیب ایسے ہوتے ہیں جن کو مرنے سے پہلے پتہ چل جائے. کم خوش نصیب ایسے ہیں جن کو مرنے سے پہلے پتہ چل جائے کہ کہاں پہنچ گیا میں. زیادہ تر بیچارے اپنی اسی بیماری کے اندر لڑکتے لڑکتے موت کے نزدیک آ جاتے ہیں, اور موت سے 15-20 منٹ پہلے مثال کے طور پر جب برزخ کی آنکھیں کھلتی ہیں تو نعوذ باللہ تعالیٰ اس کو پتہ چلتا ہے کہ بھائی ایسی ہائی وے پہ آ گیا ہوں جہاں پہ آگے گڈھا ہے اور یو ٹرن بھی نہیں ہے اور بریک بھی ختم ہو گئی ہے, اور مجھے بہت سارے یو ٹرن پہلے ملے تھے اور میں ڈیلیبریٹلی مس کر کے آیا ہوں. اس وقت جو حسرت ہونی چاہیے وہ غیر معمولی ہونی چاہیے, اور پھر حسرت پہ معاملہ ختم نہیں ہوگا, زندگی بھی شروع ہو جائے گی جس کو ہم برزخ کہتے ہیں, اور وہ ایک اور مصیبت کھڑی ہو گئی. کیا ہو گیا, اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا ہو. بہتر یہ زندگی میں جائزہ لے لے, ایک کوالٹی ہو گئی ایروگنس, تکبر, اس سے لڑنا ہے. کسی بھی رنگ اور نسل اور قبیلے کے نام پر ہو, کسی بھی ایکسکیوز پر ہو, حتی ویلڈ لکنگ ایکسکیوزز. مثلا میرے پاس ایک ایسی تعلیمی ڈگری ہے جو کسی کے پاس نہیں ہے, ویلڈ لکنگ ایکسکیوز ہے, لیکن ایروگنس غلط ہے. چاہے وہ کتنا ہی ویلڈ لگ رہی ہے آپ کو, یہ ایروگنس غلط ہے. صحیح؟ اب اس کی روٹس آپ خود چیک کر سکتے ہیں. دوسری جو غلط کوالٹی تھی, ادھر سے اچھی کوالٹی تھی, محبت. صحیح؟ اب اس محبت کو آپ ہمدردی بھی کہہ سکتے ہیں, ایک برانچ محبت کی ہمدردی لائے گی. محبت کو آپ اخلاص خلوص بھی کہہ سکتے ہیں, محبت کی ایک کوالٹی جو ہوگی وہ انسان کو دوسروں سے مخلص بنا دے گی. اس کے مقابلے میں کیا ہے؟ اس کے مقابلے میں ہے حسد, جیلسی. اب یہ ایسی چیز ہے کہ اگر جیلسی ہے تو محبت نہیں ہے. اچھا, ہمیں ایک اور بات بھی پتا ہے, وہ بڑی عجیب مشکل ہے, اب میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ہم سب انسانوں کو کچھ ایسی چیزیں چاہیے ہیں جن کی ضرورت کا بھی ہمیں بہت دیر سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں چاہیے. ہم سب انسانوں کو مثال کے طور پر محبت کرنے والے لوگ چاہیے. اچھا, جب ہم طاقت کے دور میں ہوتے ہیں تو ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہمیں اس کے بغیر بھی زندگی گزارنا آتا ہے. جب ہم طاقت کے دور میں ہوتے ہیں تو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے اس کے بغیر بھی ہو جائے گا. صحیح ہے؟ مثال کے طور پر, بھائی کیسے ہو جائے گا, میرے پاس اتنی اتنی طاقتیں ہیں, میں اپنا کام نکال لوں گا, میں پہ ذرا زور دیتے ہوئے کہ دوسرے تو نہیں کر پائے تھے, میں کر لوں گا. ہونا نہیں ہے, جس طرح دوسرے پھنسے تھے میں بھی پھنسوں گا. کیا چاہیے مجھے؟ مجھے وہ لوگ چاہیے جو خلوص دل کے ساتھ محبت کر سکیں. اچھا, اس میں رکاوٹیں کیا ہیں؟ جیلسی. اگر میں جیلسی رکھتا ہوں اور حسد رکھتا ہوں, میں ان لوگوں سے محروم ہو جاؤں گا جو محبت کر سکتا ہوں. قانون یہ بتا رہا ہے روایت کی روشنی میں. تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ وہی مسئلہ, دیو چوں بیرون رواد فرشتے در آیت, مجھے جیلسی ختم کرنی پڑے گی. اچھا, اب سوال یہ ہے کہ یہ کیسے پتا چلے کہ میں جیلسی ختم کر لی ہے؟ کیسے پتا چلے؟ کچھ ایسے لوگ ہیں جن سے میں جیلسی کر ہی نہیں سکتا,
مثال کے طور پر میں پریزیڈنٹ آف امریکہ سے جیلسی کروں, فائدہ بھی نہیں ہے. آپ پریزیڈنٹ آف امریکہ بن نہیں پائیں گے, تو آپ اس سے جیلسی کر کے کوئی فائدہ نہیں لے پائیں گے. اگر کوئی کہا نہیں بھائی میں جیلس نہیں ہوں, میں دیکھو اوباما کو دیکھتا ہوں, مجھے کچھ نہیں ہوتا, ہو بھی نہیں پائے گا. آپ کی جیلسی آپ کے لیول پہ آئے گی. آپ کو اپنی جیلسی کے لیے اپنا موضوع ڈھونڈنا پڑے گا کہ آپ جیلسی اصل میں کریں گے کس سے. ایسے آپ مثلا میں کہوں میں آیت اللہ بہجت سے بالکل جیلس نہیں ہوں, ٹھیک ہے, واقعا ہونا بھی نہیں چاہیے اور ہو بھی نہیں سکتا, کیسے ہو سکتا ہوں, لیکن میں جیلسی کروں گا اس جیسے جو میرے جیسا ہوگا, اس سے جیلسی کروں گا. اگر مجھے کرنا ہوئی تو مجھے اور آپ کو بہت اچھی طرح چیک کرنا پڑے گا کہ میں اور آپ کہاں پھنسیں گے. اچھا جتنا یہ پھنستے جائیں گے محبت ہاتھ سے نکلتی جائے گی. اور میں نے عرض کیا یہ وہ کوالٹی ہے جس کے بغیر گزارا نہیں ہے. آپ کو چاہیے, صحیح ہے. تو مثال کے طور پر اگر کوئی سوچ رہا ہے نہیں یوں ہو جائے گا کچھ نہیں ہوگا, یہ چاہیے, اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. اگر اس کے علاوہ کوئی راستہ ہوتا نا تو خدا اس کو میرے اندر رکھتا ہی نہیں. پھر کیوں خدا نے اس کو میرے اندر رکھا؟ عقل کو میرے اندر رکھا, محبت کو میرے اندر رکھا, مثال کے طور پر شرم و حیا کو میرے اندر رکھا. اگر اس کے بغیر گزارا ہوتا تو خدا نے کیوں رکھا تھا؟ تو آپ کو حسد کے سارے دروازے بند کرنے پڑیں گے تاکہ آپ کے اور میرے دل کے اندر محبت کے دروازے کھل جائیں, جو ہماری بنیادی ضرورت ہے. اچھا تیسری چیز کیا تھی؟ تیسری چیز تھی بھائی لالچ. انسان شرم و حیا رکھتا ہو, ایک روایت عجیب ہمارے پاس موجود ہے, فرمایا حیا اور ایمان ساتھ ساتھ ہیں. اگر کسی میں حیا نہیں ہے اس میں ایمان بھی نہیں ہے. تو اگر میرے سامنے یا میں نعوذ باللہ تعالیٰ کسی کے سامنے بے حیا ہو کے مانگنا شروع کر دوں تو میں مطمئن ہو جاؤں کہ میرا ایمان جا چکا ہے. اگر ایمان ہوتا تو میں بے حیائی نہ دکھاتا. تو جہاں کہیں خدا نہ کرے میں بے حیائی دکھاؤں کسی بھی معاملے کے اندر, تو مجھے فوراً سمجھ جانا چاہیے میرا ایمان لڑک چکا ہے, کیونکہ روایت نے کہا تھا کہ حیا اور ایمان ساتھ ساتھ ہوتے ہیں. ایمان حیا نہیں, بے حیائی نہیں سکھاتا, کبھی بھی نہیں سکھاتا. اس روایت نے بھی فرمایا. اب حیا کے مقابلے میں کیا چیز ہے؟ بے شرمی ہے, لالچ ہے. لالچ بے شرمی لے آئے گی, لالچ بے شرمی لاتی. اب دیکھیں ہمیں روٹس پتہ چل گئیں. ایمان ہے حیا کے ساتھ, اور حیا جمع نہیں ہوتی لالچ کے ساتھ. اس کا مطلب کیا ہے؟ لالچی آدمی بے ایمان ہے. لالچی آدمی بے ایمان ہے, صحیح. اچھا اب لالچ کس کس چیز کی ہوتی ہے؟ لالچ خود اس کی پتہ نہیں کتنی فیکلٹیز ہیں. کبھی پیسے کی لالچ ہوتی ہے, کبھی شہرت کی لالچ ہوتی ہے, طاقت کی بھی لالچ ہوتی ہے, پتہ نہیں کتنی قسم کی لالچیں ہوتی ہیں. کوئی بھی لالچ ہو اس کا مطلب ہے اتنا ہی یہ بے حیا ہے, اور جتنا بے حیا ہوگا اتنا ہی آدمی بے ایمان ہے. لالچ نہیں ہونی چاہیے, صحیح. البتہ جو میں آپ کی خدمت میں سب کچھ کہہ رہا ہوں, اتنا لمبا سفر ہے کہ زندگیاں بیت جائیں سفر ختم نہیں ہوتا. اسی لیے میں نے آپ کی خدمت میں شروع میں کہا کہ یہ وہ نہیں ہے جس میں 100 نہ ہو تو 90 بھی نہیں ہوتا. نہیں, جتنا بھی کر لیا اتنے کا بھی فائدہ ہوگا. تو مثال کے طور پر فرض کریں میں نے ساری زندگی محنت کی اور طاقت دکھائی اور اپنے اندر سے مثلاً 80% لالچیں ختم کرنے میں کامیاب ہو گیا, ٹھیک ہے, اللہ کی بارگاہ میں پہنچوں گا, کہوں گا خدا میں نے اتنے فیصد پہ قابو کر لیا تھا, اتنے فیصد رہ گیا تھا. اچھا جو رہ گیا تھا, دو راستے ہوں گے, خدا مجھے برزخ میں بھیجے گا اور کہے گا کہ بیٹا وہاں تو 50-60 سال میں یہ ہو جاتا, اب یہاں 60,000 سال رہو اور اس 20% کو نپٹا کے آنا. برزخ اس لیے رکھی ہے, برزخ چھوٹا ٹائم نہیں ہے. جو کام یہاں 50-60 سال میں ہوتا ہے برزخ میں ہزاروں سال میں ہوتا ہے. تو خدا نہ کرے اگر میں اپنے اسائنمنٹ کو انکمپلیٹ لے کر وہاں پہنچ گیا. تو میں جب ایک اسکول میں پڑھاتا تھا کراچی میں, تو میں بچوں کو اسائنمنٹ دیتا تھا, وہ بچے جہاں کہیں بھی اسکول میں ملتے ہیں مجھے یاد دلاتے ہیں,
तो मैं जब असाइनमेंट चेक करता था तो फर्स्ट करें मैंने 5 क्वेश्चन दिए, वो 4 करके लाया, तो मैं उसके नीचे लिख देता था DRT और सिग्नेचर मार देता था। DRT का मतलब था डू रिमेनिंग ट्वाइस, और अगर मैं DT डालता था तो बच्चे कहते थे सर R तो डाल दें कम अज कम, क्योंकि DT का मतलब होता था डू थ्वाइस, तो कहते थे सर R प्लीज, एक R बीच में, इतना जुल्म ना करें हम पर। तो मैं सोचता था ये बरज़ख है ना, ये DT और DR कुछ और ही है, इसका डू थाउजेंड्स ऑफ टाइम है, ये डी डू थ्राइस भी नहीं है, ये डू थाउजेंड्स ऑफ टाइम है, क्योंकि ये जो काम मैं यहाँ पे 2 साल में करता ये वहाँ 2000 साल में करवा रहा है मुझसे, यहाँ मैं थोड़ी सी सख्ती उठा के कर लेता, वहाँ बड़ी ज़बरदस्त सख्ती उठानी पड़ेगी। तो ऐसा नहीं मोहतरम, हमारे सामने एक ब्लू प्रिंट बन रहा है, तकब्बुर ना दिखाओ, अकल बढ़ जाएगी, अकल बढ़ गई अल्लाह के महबूब तरीन बंदे बन जाओगे, अगर हसद ना दिखाओ तुम्हारी मोहब्बतें बढ़ जाएंगी, मोहब्बतें बढ़ जाएंगी, जिंदगी का सबसे बड़ा असासा तुम्हारे पास तैयार हो गया, इस पे तुम सारी जिंदगी गुजार लोगे, कोई मसला नहीं होगा, आखिरत भी गुजर जाएगी। अगर लालच ना दिखाओ तो तुम्हारी शर्महया बढ़ेगी, शर्महया बढ़ेगी इसका मतलब है ईमान बढ़ेगा, ईमान बढ़ गया यही तो हासिल करना था। अब मैंने अर्ज किया इन तीनों के नीचे चेन लगी हुई है बुराइयों की, और इन तीनों के नीचे चेन बनी हुई है अच्छाइयों की, जिसके अंदर अकल बढ़ेगी उसमें क्या क्या बढ़ जाएगा, जिसमें मोहब्बत बढ़ गई उसके अंदर क्या क्या बढ़ जाएगा, और जिसके अंदर शर्म हया बढ़ गई उसके अंदर नहीं मालूम क्या क्या नेमतें नसीब होना शुरू हो जाएंगी। सही है। अच्छा, अभी मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, और खुदा ना करे अगर यहाँ पे कोई ऐसा हो जो ये कह रहा हो कि मौलाना मेरे अंदर ना तकब्बुर है ना हसद है और ना लालच है, तो मैं तो मरने को तैयार हूँ, तो मैं उससे कहूँगा कि फिर बेहतर है कि मौत आ ही जाए, फिर खुदा ना करे नाउज़ु बिल्लाह ताला। चूँकि अज़ीज़ान मोहतरम ये काम PhD की तरह आसान नहीं है कि 5 साल में भी हो जाता है, इतना आसान नहीं है, ये तहजीब नफ्स है, इसमें मेहनत बहुत ज़्यादा है, और इसमें ये समझ लीजिए कि आप खुरेदें मसलन एक दफ़ा होता है आप एक ज़मीन में, जैसे आपके यहाँ कुछ स्टेट्स के अंदर एक प्रॉब्लम है कि ज़मीन जो है वो हल्की है, स्टेबल लैंड नहीं है, तो उसको खोदना पड़ता है अगर आपकी बिल्डिंग की फाउंडेशन हिल रही हो कि आप स्टेबल लैंड तक पहुँच जाएँ, तो बाद औकात वो स्टेबल लैंड खोदते 140 फुट पर मिलती है, तो आपको फाउंडेशन 140 फुट तक डालनी पड़ जाएगी, खुदा ना करे आपके सारी केस हो गया, किसी को 40 फुट पे मिलती है किसी को 20 फुट पे मिलती है, तो ये बीमारियां ऐसे ही हैं, ये पेनिट्रेट कर जाती हैं, और बाद औकात पता नहीं इंसान कितना खोदे तब कहीं जाके पता चलता है कि अच्छा नीचे तकब्बुर है। आखिरी इस सिलसिले में एक वाक्य आपकी खिदमत में अर्ज करूँ, दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद एक साहब थे, वो काफ़िले लेके जाते थे हज पे ज़ियारात पे, तो उन्होंने एक अजीब बात शेयर की, उन्होंने कहा भाई एक अजीब बात है, वो इंसान जो आम जिंदगी में ठीक ठाक महज़ब सिविलाइज्ड होता है, हज और ज़ियारात के सफ़र में बाज़ चीज़ें ऐसी दिखा देता है ना पूछो कि क्या करता है, ये क्यों हो जाता है। फिर जो आदमी यहाँ पे सिविलाइज्ड है उसे मसलन मक्का में ज़्यादा सिविलाइज्ड होना चाहिए, मदीना में और ज़्यादा सिविलाइज्ड, मतलब सिविलाइज्ड होना चाहिए। अच्छा, खाने काबा के बराबर में खड़ा हो तो कैसा होना चाहिए, ओ महलो उसको तो आम जिंदगी से कई कई गुना ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, आम इंसान जिंदगी में अच्छा है नजफ अशरफ में कैसा होना चाहिए, करबला मुअल्ला में कैसा होना चाहिए, उसको बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि मौलाना बिल्कुल उल्टा हो जाता है, आम जिंदगी में ठीक ठाक रिस्पेक्टेबल आदमी है, अपने अंदर से गलतियां नहीं दिखाता है, हमने उसको इतना वक्त उसके साथ गुजारा है, सफर हज पे जो लेके जाते हैं पता नहीं क्या मुसीबत हो जाती है, ये क्यों होता है। तो मैंने सोचा कि भाई वाकई में कोई सबब तो होना चाहिए, फिर मेरे साथ एक दफ़ा एक किसी ने और शेयर किया, बहुत अजीब था, एक बंदा खुदा है
अच्छाइयाँ बुराइयाँ सब में होती हैं, मैं और आप कौन सा भरी जिम्मा है सारे, हम सब में अच्छाइयाँ बुराइयाँ होती हैं। वो नजफ़ अशरफ में मुझे मिला बंदे खुदा, और दूर का भी इम्कान नहीं कि वो सुनेगा और ना आप समझ पाएंगे, लिहाजा मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। अपने दोनों वालदैन को व्हील चेयर पर ज़ियारत के लिए लेके आया था। अब ज़रा सोचिए कितना उसने हौसला दिखाया होगा। एक दफ़ा माँ को लेके आता था ज़ियारत कराने के लिए, फिर होटल छोड़ के आएगा, फिर बाप को लेके आएगा। कहने लगा फिर मैं तीसरी दफ़ा खुद आता हूँ कि अब मैं अपनी ज़ियारत कर लूँ। हर काम मुझे तीन दफ़ा करना पड़ता है, सही। इतनी मेहनत करने वाला माँ बाप की खातिर अच्छा आदमी होगा या नहीं होगा? अच्छा आदमी होगा। कहने का मौलाना ये अजीब कहानी हो रही है मेरे साथ। उसने मुझे जब मैं खुद पहली दफ़ा हरम मुतहर गया था नजफ़ अशरफ में, मौला अमीर मोमिनीन के रोज़े के सामने खड़े होकर ये सुनाया, कोई चांस नहीं है कि झूठ बोल रहा हूँ, कोई चांस नहीं है, और कोई क्यों ऐसा झूठ बोलेगा। कहने का मौलाना मेरे जब मैं ज़्यारत करने खड़ा होता हूँ ना, तो मुझे कुछ ऐसी चीज़ें ख्याल आने लगती हैं जिनको मैं गलत चीज़ें जिनको मैंने आम जिंदगी में कभी नहीं सोचा है। करना तो दूर की बात है, मैंने नहीं किए हैं वो गलत, मैंने जो गलतियां की हैं मेरे मौला जानते हैं, मैं उनके रोज़े के सामने करके झूठ थोड़ी बोलूँगा, लेकिन कुछ गलतियां बहरहाल मैंने नहीं की हैं, कुछ गलतियां मैंने अपनी ज़िंदगी में सोची भी नहीं है कि मैं करूँगा। उन गलतियों के ख्यालात रोज़े के सामने खड़े होकर क्यों आते हैं? कहने का मुझे समझ नहीं आ रहा है मेरे साथ क्या हो रहा है। सेम हज पर जाने वाले बंदे ने कहा, ये आम आदमियों को क्या हो जाता है, ये वहाँ पे जाते हैं ऐसी ऐसी हरकतें करने लगते हैं, आदमी देख के हैरान रह जाता है, होता क्या है ये? ऐसा मतलब बिल्कुल ऐसा होता है, मैं मिसाल में अर्ज़ कर रहा हूँ, जैसे खुदा न करे नऊज़ बिल्लाह ताला किसी आदमी को कैंसर हो गया, कैंसर हो गया है, सतह पर तो सिर्फ एक छोटा सा फोड़ा नज़र आ रहा है। अब एक डॉक्टर आया, उसने टेस्ट करना शुरू किए, उसने एग्जामिनेशन किए, सारे टेस्ट के रिजल्ट्स के बाद पता चला कि नीचे ट्यूमर का ढेर लगा हुआ है। सही है, ये ज़ियारत और ये हज हमारे नफ्स को अंदर तक उखेड़ के रख देती है और हमारे सामने हमारी बुराइयों को आश्कार करने में मदद देती है। शैतान ने जो नीचे तक कार्रवाई की भी होती है ना, ये ज़ियारत इन सब को जैसे एक जलजला आता है ज़मीन को तहोबाला कर देती है। आपका नफ्स कलाबाजियाँ खाने लगता है, नफ्स कलाबाजियाँ खाता है, जो नीचे का गर्द गुबार होता है, गंद होता है, वो सारा ऊपर आने लगता है। ये ऊपर क्यों आया, अच्छा हुआ या बुरा हुआ? बहुत अच्छा हुआ, पता तो चला कि कैंसर है, पता तो चला कि इलाज करवा लूँ, डॉक्टर सामने ही है, डॉक्टर सामने है, फिर कहाँ जाऊँगा, फिर कहाँ से इलाज होगा। एक हिकमत ये होती है, और एक ये भी हो सकती है कि इंसान को इस खाम ख्याली से निकालने के लिए कि मेरा मकाम बहुत बुलंद हो गया, मैं यहाँ तक आ गया, इस खाम ख्याली से निकालने के लिए कोई मकाम बुलंद नहीं हुआ है, एक चांस मिला है, फ़ायदा उठाओ, चांस मिला। तो अज़ान मोहतरम हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, तब कहीं जाकर हमें समझ में आता है। हमने बात कहाँ से शुरू की थी, दीन की प्रैक्टिकलिटी के ऊपर, दीन की प्रोडक्टिविटी के ऊपर, इससे उसका क्या ताल्लुक है? भाई जब आप ये सही करेंगे, आपकी ज़िंदगी खुद ब खुद प्रोडक्टिव होना शुरू हो जाएगी। जब आपकी अकल बेहतर होगी तो आप माशरे के लिए ज़्यादा कारामद नहीं हो जाएंगे, यकीनन। जब आपके दिल में मोहब्बत बढ़ेगी, आप इंसानों के लिए ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे, आपके घर वाले भी कहेंगे इसको क्या हो गया है, पहले ऐसा नहीं था, अब बेहतर इंसान हो गया है। और अगर आपके आपके अंदर लालच का खात्मा हो रहा है और शर्म हया बढ़ रही है, ये शर्म हया आपकी शख्सियत को डिग्निटी दे देगी, लोग कहेंगे इस आदमी की शख्सियत में एक वजन है, ये हल्का इंसान नहीं है, ये कि ये देखा तो स्लिप हो गया और ये हो गया तो वो हो गया, ऐसा आदमी नहीं, शख्सियत वजीन शख्सियत है। सही, तो ये हमारी ज़िंदगी को कारामत बनाती है। अच्छा, सिर्फ इनफरादी ज़िंदगी को कारामत बनाती है, माशरे को भी कारामत बनाती है, माशरे को भी कारामत बनाती है। आपको शायद याद ना होगा और कोई वजह नहीं कि याद रह गया, लेकिन यह है कि पिछले साल हमने अर्ज़ किया था एक आय करीमा, वलौ अन्ना अहल कुरा आमनू वत्तकौ लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाए वल अर्ज़, अगर अहले करिया ईमान लाते, तकवा इख्तियार करते, तो हम ज़मीन व आसमान की बरकतें उन पर नाजिल कर देते। तो
تو کسی سوال کرنے والے نے سوال کیا تھا کہ بھائی ایمان اور تقویٰ بھی تو کام ہے بالآخر. تو ہم نے کہا تھا ہاں کام ہے لیکن ہم اس کی ڈیٹیل ابھی نہیں بتا سکتے. تو میں نے سوچا کہ چلو اسی کے اوپر ایک واو لگا کر اور وہ کہانی جو تھی وہ اب یہاں پر آئی ہے. تو عزیزان محترم یہ ہے, اگر آپ یہ کر لیں جو ایمان تقویٰ ہے تو زندگی خود بخود انفرادی بھی اور معاشرتی بھی بہتر ہو جائے گی. صحیح. اب میں آخری جملہ میں چاہتا ہوں پازیٹیو کے اوپر اینڈ کروں لیکن ہوشیاری کرنے دکھانے کے لیے کہ اگر یہ سب نہیں ہے نا, یعنی زندگی اچھائی پہ نہیں آ رہی ہے, مشکلات چل رہی ہیں, اس کا مطلب کیا ہے؟ کام نہیں ہوا ہے, کام نہیں ہوا ہے. اگر ایک معاشرہ دیکھ رہے ہیں جہاں پہ لوگ بے عقلیاں دکھا رہے ہیں, ایک معاشرہ دیکھ رہے ہیں جہاں پہ لوگ دوسرے کے ساتھ حسد دکھا رہے ہیں, ایک معاشرہ دیکھ رہے ہیں جہاں پہ لوگ لالچ میں اندر شکار ہو رہے ہیں, بہت سادہ سی بات ہے, اس کا مطلب ہے دین پر محنت نہیں ہوئی ہے. اب اگر وہ مجھ سے کہنا ہم اتنا کرتے ہیں یہ کرتے ہیں یہ کرتے ہیں یہ کرتے ہیں, میں کہوں گا جو کچھ کرتے ہو سب قبول, ایک بات پتا ہے مجھے, اگر دین ہوتا یہ نہیں ہوتا, اگر دین ہوتا یہ نہ ہوتا. وہ جو ہمارے مولا نے اس آدمی کو سکھایا تھا کہ جب مولا ایک جگہ سے گزر رہے تھے اور ایک گھر میں سے نامعقول آوازیں آ رہی تھیں, کوئی گانے کی کہتا ہے, کوئی الٹی سیدھی حرکتوں کی باتیں کہتا ہے, کہ ایسی آوازیں آ رہی تھیں, مولا وہاں سے گزر رہے تھے اور مولا نے کہا کہ کس کا گھر ہے؟ تو کنیز نے کہا کہ یہ فلاں کا ہے. امام نے پوچھا آزاد ہے یا غلام ہے؟ تو اس نے کہا کہ اگر غلام ہوتا تو ایسا ہوتا. امام فرمایا کہ ہاں اگر غلام ہوتا ایسا نہ ہوتا. اور امام کا اشارہ تھا کہ اگر یہ اللہ کا بندہ ہوتا تو یہ حرکتیں نہ کر رہا ہوتا. صحیح. تو اگر ایک معاشرہ اللہ کی بندگی میں چل رہا ہوگا تو اس میں یہ سب نہیں ہوگا. اور اگر ہے اور وہ کہہ کہ نہیں میں سب کچھ کر رہا ہوں, تو میں کہوں تم سب کچھ کر رہے ہو لیکن یہ ساری چیزیں بتا رہی ہیں کہ اصلی کام کم ہو رہا ہے, اصلی کام کم ہو رہا ہے. تو عزیزان محترم لائن آف ایکشن بالکل کلیئر ہے. اچھا اس میں بس اور ایک اور ایڈیشن, پریکٹیکل ایڈیشن کے لیے, تکبر بہت بڑی کہانی ہوگی, حسد بہت بڑا معاملہ ہوگا, لالچ بہت مشکل چیز ہوگی, کسی جگہ سے تو شروع کر سکتے ہیں, اس کو آئیڈینٹیفائی کر لیں. کوئی اپنے اندر کی چھوٹی سی نعوذ باللہ تعالیٰ نہیں ہوگی, کوئی ایک چھوٹی سی لالچ پکڑ کے اسے ختم کر لیں, کوئی لالچ پکڑ لیں اس کو ختم کر لیں, کوئی چھوٹی سی ایک حسد دیکھیں یہ ہے اس کو ختم کر لیں, چھوٹا سا کوئی تکبر دیکھ لیں اسے ختم کرنا شروع کر دیں. جیسے آپ یہ ختم کرنا شروع کریں گے آپ کے لیے راستہ کھلنا شروع ہو جائے گا. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اور وہ لوگ جو ہمارے راستے میں کوشش کریں گے کرتے ہیں یقیناً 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 ہم ان کی ہدایت کریں گے یا ہدایت کرتے ہیں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. یہ دین ہے, دین کارآمد ہے اپنی حقیقتوں کے ساتھ, اور دین کارآمد نہیں ہوگا اپنے الفاظ کے ساتھ. الفاظ سے کارآمد نہیں ہوگا, حقیقتوں سے کارآمد ہوگا. ہم لوگوں کو حقائق تک پہنچنا پڑے گا. حقائق کا راستہ عمل کا راستہ ہے, بولنے سے کچھ نہیں ہوتا. میں آپ کے سامنے پورا ایک گھنٹہ تقریباً میں نے آپ کا لے لیا بول بول کے, اس سے صرف دکھایا اور بتایا جا سکتا ہے. اصل کام یہاں کے جانے کے بعد شروع ہوگا. ہم میں سے بہت سارے دوست احباب یہ سمجھتے ہیں یہ جو ہم ایک ہفتے میں ایک دفعہ یہاں پر آئے یہ ہمارا کام پورا ہو گیا. نہیں, یہاں سے تو کام شروع ہونا چاہیے تھا, اصل کام باہر ہے. مسجد میں کھڑے ہو کر کون بے وقوف چوری کرے گا؟ مسجد کا وال کلاک کون چرائے گا یار؟ وال کلاک چوری کرنا باہر جا کے کرے گا, یہاں سے کون چوری کرے گا؟ البتہ انسان کے اندر جو صلاحیت ہے عذر بنانے کی, وہ یہ بھی کروا لیتی ہے, عذر بنا کے یہ بھی کر لیتا ہے. عذر بہت عجیب طاقت ہے انسان کی. ان الانسان علی نفسہ بصیرہ ولو القی معاذیرہ, انسان اپنے نفس کے اوپر بصیرت رکھتا ہے گرچہ عذر پیش کرتا رہتا ہے. تو وہ یہ بھی کر لے گا اگر عذر بن جائے,
ये सब इंसान है, इस इंसान को देखिए। तो अज़ान मुस्लिम, अगर काम मुश्किल लग रहा है तो क्या करें? आपके पास हलाल मुश्किलात का वास्ता मौजूद है, आपके पास अहले बैत जैसा करीम ख़ानदान मौजूद है। अगर करामत चाहिए, और करीम इंसान कौन सा होता है? करीम वो होता है जिसके सामने कहो कि गलती का एतराफ कर रहा हूँ, मुझे माफ़ कर दे, माफ़ कर देता है। करीम वो होता है जिससे मांगने के लिए कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपका तड़पना ही काफ़ी है कि वो दे देता है। करीम ऐसा होता है, जल्दी माफ़ करता है, बहुत जल्दी दे देता है। तो अगर हम इस जैसे करीम ख़ानदान के मानने वाले हों और इन करीम हस्तियों के सामने जा सकें फिर भी हमारा काम हल ना हो तो ये बहुत बड़ी बदकिस्मती हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सैयदुश्शहदा की मोहब्बत आपके और हमारे दिलों के अंदर है, सैयदुश्शहदा की मोहब्बत के रास्ते पर हम और आप चलना भी चाहते हैं, इस मोहब्बत के लिए कुर्बानियाँ भी देते हैं, इस मोहब्बत के लिए अपनी ज़िंदगियों को वक्फ करना चाहते हैं। जब ये सब कुछ है तो फिर हमारी ज़िंदगी को आसान किया जा सकता है। अगर वाकई कोई सैयदुश्शहदा को वास्ता बनाए, जैसे कि हमारे पास मौजूद है, रबीउल अव्वल का महीना है, अल्लाह के रसूल के नाम से मंसूब है, जैसे कि अगले हफ्ते से बयान किया इन्होंने कि आया कभी अमली ज़िंदगी में अल्लाह के रसूल ने सैयदुश्शहदा के वास्ते को रद्द किया था? कभी? अगर कोई रसूल अल्लाह के पास सैयदुश्शहदा का वास्ता लेकर आया है, क्या रसूल अल्लाह ने कभी रद्द किया था? हमारे पास वाकया मौजूद है कि एक बद्दू अल्लाह के नबी को देखता है कि सैयदुश्शहदा के साथ कैसे पेश आ रहा है, तो कहता है मुझे अपना काम हल होता नज़र आ रहा है। एक मौके पर सैयदुश्शहदा तशरीफ़ फरमा थे, उनके पास आया, कहने लगा नवासे रसूल, क्या आप अपने नाना के सामने मेरी सिफारिश कर देंगे? सैयदुश्शहदा ने कहा हम सिफारिश करेंगे। कहा ऐसा हो सकता है कि मैं आपको लेकर आपके नाना के पास चला जाऊँ, आप मेरे लिए सिफारिश कर दें? कहा बिल्कुल। वो सैयदुश्शहदा को लेता है, रसूल अल्लाह के सामने लाता है, रसूल अल्लाह के सामने सैयदुश्शहदा को पेश करता है और कहता है ए अल्लाह के रसूल, आपको आपके नमाज़े का वास्ता, मेरा एक काम कर दे। अल्लाह के रसूल कहते हैं तुमने कायनात में इतना बड़ा वास्ता दिया है कि अब तुम जो मांगोगे मैं दे दूंगा, जो मांगोगे मैं दे दूंगा। सैयदुश्शहदा का वास्ता दिया और सैयदुश्शहदा के लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उनकी शहादत से मोमिनों के दिलों में वो हरारत उठेगी जो कभी ख़त्म नहीं होगी। 1400 साल की तो हम भी शाहिद हो गए कि जो हरारत सैयदुश्शहदा की शहादत से उठी है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जारी व सारी है। और क्यों उठी है यह हरारत, तो मैं बस दो चार जुमलों में मसाइब अर्ज करूं। इसलिए कि सैयदुश्शहदा ने जिस्म कुर्बान नहीं किए, सैयदुश्शहदा ने अपनी मोहब्बतों को कुर्बान किया। जब सैयदुश्शहदा मसलन हज़रत कासिम को अलविदा कह रहे थे तो किसी बच्चे या जवान को अलविदा नहीं कह रहे थे, वो अपने जिगर के टुकड़े को अलविदा कर रहे थे। जब सैयदुश्शहदा हज़रत अकबर अलैहिस्सलाम को अलविदा कर रहे थे तो अज़ीज़ान मोहतरम हमारे पास रिवायत मौजूद है, अकबर के पीछे चलते चलते चले गए। हज़रत अली अकबर ने मलट के देखा और कहा कि बाबा आपने तो अलविदा कर दिया था, आप क्यों पीछे पीछे तशरीफ़ लाए? सैयदुश्शहदा हज़रत अली अकबर से कहते हैं बेटा दुश्मन तक पहुँचने से पहले मुझे मुड़ मुड़ के देखते रहना, चाहता हूँ कि तुम्हारा सरापा मेरी आँखों के सामने रहे। अज़ीज़ान मोहतरम जो हालात जो कैफियत सैयदुश्शहदा की हज़रत अली अकबर के अलविदा के ऊपर बयान हो रही हैं,
یہ کیفیات منحصر بے فرد لگتی ہیں پورے کربلا کے واقعے کے اندر. اور دو روایات, چند روایات صرف بیان کر رہا ہوں اس معاملے کے اندر, دو روایات اور بیان ہوتی ہیں جس میں ایک میں بیان کرتے ہیں کہ جب سید الشہداء نے علی اکبر کی آواز سنی اور ان کا آخری سلام سنا تو کہا اکبر اپنے باپ کو آواز دو, اسے دکھائی نہیں دے رہا. یہ روایت قرین قیاس بھی ہے, عقل میں آنے والی بات بھی ہے. اگر سید الشہداء حضرت ابو الفضل کے جانے پر کہتے ہیں الان انکسرا ظہری, اب میری کمر ٹوٹی ہے, تو علی اکبر کے جانے پر یہ حالت ہو, یہ انتہائی نزدیک بات ہے. اور جب سید الشہداء حضرت علی اکبر کے سرحانے پہنچے, ایک جملہ منقول ہے ہمارے پاس, روایات کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کو کبھی کہتے ہیں کہ شاید ہو شاید نہ ہو, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کے اوپر مورخ کو راوی کو یقین ہو جاتا ہے. تو گویا شیخ عباس قمی تحریر فرماتے ہیں جب سید الشہداء علی اکبر کے سرحانے پہنچے تو فرمایا وعلی الدنیا بعدک العفا, اکبر تیرے بعد دنیا میں کچھ نہیں ہے, خاک ہو اس دنیا کے اوپر. اور عزیزو کتنا عجیب لمحہ تھا ان قربانیوں کا کہ اس تمام منظر کو بی بی زینب سلام اللہ علیہا خیمے سے مشاہدہ فرما رہی ہے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون. پروردگارہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا اس قلیل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے پاک پروردگار اہل بیت کی نورانیت سے دلوں کو منور فرما. اے خدایا ان کے راستے پر چلنے کی سعادت نصیب فرما. اے خدایا اسی دنیا کی زندگی کے اندر ان کے وارث کے ظہور کا دن دیکھنا نصیب فرما. سید و سردار مولا اور آقا امام آخر الزمان کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمیں ہماری اولادوں کو ان کے جانساروں میں قرار فرما. ہماری زندگیوں کا اختتام ان کی نصرت کی راہ میں شہادت قرار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بجاہ محمد و آلہ الطاہرین. کہتی تھی یہ ماں خون بھر مئی یاد سے لپٹ کر ہے علی اکبر کہتی تھی یہ ماں خون بھر مئی یاد سے لپٹ کر ہے علی اکبر ارمان تپ ہے ناؤں گی پو شاک شہانی ارمان